एवरीवन, वेलकम बैक टू आवर चैनल। सो अभी अचानक से बाहर का मौसम बहुत ही अच्छा हो गया है और इसलिए मैं सोचा क्यों ना व्लॉग बना लें। और अभी बज रहे दोपहर के 1 और बाहर हो गया है एकदम बारिश का मौसम। ये देखो इतनी तेज़ हवा चल रही है कि मेरे लाइटनिंग भी हो रही है और मेरे बाल देखो। मैंने तो कैमरा तुम्हारी तरफ किया ही नहीं है, कैमरा तो मेरी तरफ है। ये देखो टकलू और एकदम मैं तो नहा भी नहीं हूँ, हम लोग नीचे जाके नहा लेंगे, बारिश होगा तो। I'm so in love with you. ए पागल, ये हवा चलते हुए बॉल कहाँ गया? एलेक्स बॉल, वो देखो बॉल बॉल बॉल। बर्फ गिर रहा है, उठाओ, वो देखो वो गिरा उधर उधर, वाइट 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 वाइट, वो देखो उठाओ उठाओ। मेरे हाथ में दो दो। ये देखो एलेक्स बर्फ, ये देखो बर्फ। बारिश होने लगी, बर्फ गिर रहा है। किसी भी आ गए। ए एलेक्स बॉल दो, इधर तो बॉल दो, बॉल दे दो, अरे दो। जाओ, तुमको बॉल नहीं मिलेगा। देखो बॉल खेलना है इनको। 1 2 जाओ। आओ, दो बॉल दो। Later. हाय, और शाम हो गई है, 5 बज गए। बारिश होने की वजह में सो गई थी। और तुमको क्या दिक्कत है? अब बेचारा देखो, उसके हाथ में बॉल, अब ये लोग खेल नहीं पाएंगे। पापा देखो दीदी को, लो आओ। वो तो आपको देख भी। वो पहले पहुंच गया। दीदी यार देख, ट्रिक के नाम पे तुरंत नीचे आ गया। आओ, अब पहले इसको जाकर बांध दो पहले। आओ, लो आओ, इसमें दे, आ जाओ। अरे भाग गया। ए देखो गया। भाग गया ऊपर। एलेक्स का ट्रॉइट। पीछे से घूम कर आओ। अबे कूदेगा क्या वहां से? पीछे से आओ एलेक्स, पीछे से आओ, पीछे से आओ। अरे आजा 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 ये चाहिए। अरे चाटो मत। आजा आजा आजा, आओ। ट्रीट खाएंगे, तुम्हारे पास नहीं आएगा, तुम उसको मारते हो ना। लो एलेक्स, आ जाओ, ट्रीट खाएंगे। लो खा लो। खा बैठो, पहले बैठो। अबे मेरे को क्या खिलाएगा? सिट एलेक्स, सिट। हमेशा उल्टा काम करती हो। थैंक यू।
खा लेगा फिर वापस आ जाएगा। तब तक खेलो ना, वो खा। पाली पाली कर ले। खा लो। जाओ बॉल चुरा लो, जाओ जाओ। ओ गुड बॉय। लाओ दो बॉल। छोड़ देगा बॉल, अपने ही शाबाशी दे रहा, ट्रीट खा खा के। ले लो ले लो। अभी हम लोग प्रैंक करेंगे एलेक्स के साथ। इधर ही बैठा है देखो, इसलिए बैठा है क्योंकि मेरे हाथ में क्या है ये। तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग एक्ट करेंगे इसका फूड खाने के, ठीक। तुम्हारा ट्रीट मैं खा रही हूँ, ठीक है। अब देखो, खा लूं, खा लूं, ठीक है मैं खा ले रही हूँ। मतलब मैं खा ले रही हूँ, जाओ। नहीं नहीं नहीं, तुमको नहीं मिलेगा, ये तो मेरा है, ये किसका है। खा लो, खा लो। इसके मुंह से पानी गिर रहा है। लो यार खा लो, लो। Oh no, oh no, oh no, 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 no. हैप्पी मदर्स डे टू ईच एंड एवरी वुमेन। और हर कोई एक माँ जैसा नहीं होता है कि जिस तरह से वो अपने बच्चे को बचपन से लेके फ्यूचर के आने वाले हर प्रॉब्लम, हैप्पीनेस हो या कुछ भी उसके साथ रहती है, और वैसा उनके जैसा कोई नहीं है। और सच कहते हैं कि भगवान हर जगह तो नहीं होते, इसलिए उन्होंने माँ को बनाया। सो हैप्पी मदर्स डे। I want you to show me how to get to know